हेलो फ्रेंड्स, टुडे वी विल डिस्कस स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज. वी विल सी डी प्लस ग्लूकोज एट इट्स इनेंशियोमर, मीन्स इट्स मिरर इमेज. इन दिस यू कैन सी सिक्स डिफरेंट कार्बन्स आर अरेंज इन अ स्ट्रेट चेन. कार्बन नंबर वन हैज़ वन एल्डिहाइडिक ग्रुप. कार्बन नंबर टू थ्री फोर हैव वन हाइड्रोजन एंड वन हाइड्रोक्साइड ग्रुप, वेयर एज कार्बन नंबर सिक्स हैज़ टू हाइड्रोजन एंड वन हाइड्रोक्साइड ग्रुप. इफ़ यू वॉन्ट टू सी द कॉन्फिग्रेशन ऑफ कार्बन नंबर टू, यू कैन सी इजीली दैट ओ एच इज एट राइट साइड एंड हाइड्रोजन इज एट लेफ्ट साइड. एंड टू विजुअलाइज द कॉन्फिग्रेशन ऑफ कार्बन नंबर थ्री, फर्स्ट वी हैव टू पुट कार्बन नंबर थ्री इन फ्रंट साइड. एंड येस, यू कैन सी दैट हाइड्रोजन इज एट राइट साइड, हाइड्रोक्साइड इज at left side. Similarly, if you want to see the configuration of carbon number 4, you have to rotate the molecule, then you will see both valencies of hydrogen and hydroxides towards you. Yes, now you can see that they are towards you, and hydroxide is at right side, hydrogen is at left side. Same way when we construct Fischer projection formula. Now in carbon number 5, you can visualize that hydroxide is at right side. That's why it is called D-glucose. D-glucose means the position of hydroxide at carbon number 5 is right side. If it is at left side, then it will be called as L-glucose. But because it is D, therefore it is at right side, whereas carbon number 6 has 2 hydrogen and 1 hydroxide group. So we cannot consider the configuration of carbon number 6. And you can visualize that carbon number 1 is planar because it has sp2 hybrid carbon. And all three valencies are in the same plane. So this was the structure of D glucose. Now we will see the structure of its enantiomer, means we will see the D glucose only, but it's a mirror image. And in this mirror image you will find the all configurations of hydroxides and hydrogen or carbon number 2, 3, 4 are just reverse. So first you can see carbon number 2. To visualize the configuration of carbon number 2, you have to see it from your side. So it is OH at, yes, you can see easily OH at left side. In D glucose, first we saw it was on right side, now it is on left side. Similarly, on carbon number 3, you can see that carbon hydroxide is at right side, whereas in previous configuration it was in left side. Now we will visualize carbon number 4. To visualize carbon number 4, we have to rotate it. Yes, you can see that OH is at left side and hydrogen is at right side. So it is just reverse from the previous structure. And in case of carbon number 5, which makes it D glucose or L glucose, because all configuration is reverse, so it is also reversed. So it is the configuration of D glucose, but it's a mirror image. क्योंकि ये उसकी mirror image है, इसीलिए इसके 2, 3, 4, 5 number carbon का configuration D glucose से just reverse है. ये ग्लूकोज का ग्लूकोपाइरेनोज स्ट्रक्चर है, 6 मेंबर्ड रिंग स्ट्रक्चर है. कार्बन नंबर 1 के कॉन्फ़िगरेशन को देखने के लिए हमें ऑक्सीजन को ऊपर और कार्बन नंबर 2 को नीचे की तरफ ओरिएंट करना होगा, और इसकी दो वैलेंसीज को टुवर्ड्स आवर सेल्फ, हमारी तरफ रख के देखना होगा. तब हम देखते हैं कि इसका जो दो वैलेंसी है उसमें OH ग्रुप, ये देखिए, लेफ्ट साइड है और हाइड्रोजन राइट साइड है. नेक्स्ट कार्बन नंबर 2 पे OH राइट साइड, हाइड्रोजन लेफ्ट साइड. फिर कार्बन नंबर 3 पे OH लेफ्ट. कार्बन नंबर 4 पे ये उल्टी घूम गई है चैन. आप अगर इसको ऊपर से देखें
वन टू थ्री फोर करते हुए आएं, वन टू थ्री फोर को ऊपर और फाइव को नीचे रखें, तो आपको OH राइट पे दिखेगा और हाइड्रोजन लेफ्ट पे। और कार्बन नंबर फाइव तो क्योंकि ऑक्सीजन से अटैच्ड है, इसके पास केवल एक ही हाइड्रोजन है और वो राइट साइड पे होता है, और इसके लेफ्ट साइड पे जो कि टॉप साइड है उसमें हम देखते हैं दो हाइड्रोजन और एक हाइड्रोक्साइड ग्रुप होता है। इसमें हमेशा कॉन्फ़िगरेशन देखते समय ऑक्सीजन को ऊपर, फिर उसके नीचे कार्बन नंबर टू, फिर उसके नीचे कार्बन नंबर थ्री को रख के बाकी जो हाइड्रोजन और ऑक्साइड हाइड्रोक्साइड वाली वैलेंसी हैं उनको टूवर्ड्स व्यूअर रख के फिर हम उसको कंसिडर करते हैं कि वो कौन सा राइट साइड है और कौन सा लेफ्ट साइड है। कार्बन नंबर वन का कायरल कार्बन न्यूली कंस्ट्रक्टेड है जो कि हेमी एसिटल बॉन्ड फॉर्मेशन के कारण बना है। अब इसमें OH और H की दो पॉसिबिलिटीज़ हैं कि OH राइट साइड पे भी हो सकता है, OH लेफ्ट साइड पे भी हो सकता है। जब OH राइट साइड पे होता है तो उसे हम अल्फा कहते हैं, और इस चेन में हम उसे नीचे की साइड दिखाते हैं, और जब वो बीटा होता है यानी कि लेफ्ट साइड पे होता है तो हम उसे ऊपर की तरफ दिखाते हैं और उसे हम बीटा ग्लूकोपायरेनोज कहते हैं। अब इसमें देखिए कि यहाँ OH राइट साइड पे है और इसको हम क्या कहेंगे, अल्फा ग्लूकोपायरेनोज। सिमिलरली हम कार्बन नंबर टू का कॉन्फ़िगरेशन चेक कर सकते हैं, फिर कार्बन नंबर थ्री का, कार्बन नंबर फोर का और कार्बन नंबर फाइव का। आप ये देखिए कि अल्फा बीटा ग्लूकोज के जो हमने पहले इनेंशियोमर्स बनाए थे, ये उन्हीं दोनों इनेंशियोमर्स की साइक्लिक रिंग स्ट्रक्चर है। पहला रिंग स्ट्रक्चर डी ग्लूकोज का था, ये रिंग स्ट्रक्चर अल्फा डी ग्लूकोज का ही है, लेकिन ये उसका इनेंशियोमर है क्योंकि सारे के सारे हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन की जो ओरिएंटेशन है वो जस्ट रिवर्स हो गई, जो ऊपर था वो डाउनवर्ड, जो डाउनवर्ड था वो अपवर्ड हो गया है। ये ग्लूकोज का फ्यूरेनोज स्ट्रक्चर है जो कि फाइव मेंबर्ड रिंग स्ट्रक्चर है, एक ऑक्सीजन, चार कार्बन है इसमें, और कार्बन नंबर फाइव और कार्बन नंबर सिक्स आउटसाइड द रिंग स्ट्रक्चर है। इसको फ्यूरेनोज रिंग स्ट्रक्चर भी कहते हैं क्योंकि फ्यूरेन की जैसी रिंग है और यह कम स्टेबल होता है पायरेनोज से। एविडेंसेस कहते हैं कि ग्लूकोज का पायरेनोज रिंग स्ट्रक्चर ही होता है, और इसमें हम हाइड्रोजन और हाइड्रोक्साइड की कॉन्फ़िगरेशन को देखने के लिए सेम वे में पहले ऑक्सीजन को ऊपर रखते हैं, कार्बन नंबर वन को सामने रख के उसकी दोनों वैलेंसीज को अपनी तरफ देखते हैं, फिर कार्बन नंबर टू की दोनों वैलेंसीज को अपनी साइड देखते हैं जो कि रिंग का पार्ट नहीं है। इसी तरीके से हम कार्बन नंबर तीन के कॉन्फ़िगरेशन को भी चेक करते हैं, और कार्बन नंबर फोर इसमें ऑक्सीजन से अटैच्ड है, फाइव और सिक्स आउटसाइड द रिंग है, इसे हम ग्लूकोज का फ्यूरेनोज स्ट्रक्चर भी कहते हैं। थैंक यू।